बिजी शब्द से, ठीक है ना। इट इज डिराइव फ्रॉम बिजी, मतलब एनीबॉडी, एनी पर्सन हु इज एंगेज इन एनी टाइप ऑफ बिजनेस। बिजनेस कैसा होना चाहिए? लीगल होना चाहिए, एंड इट शुड बी, वहाँ पे कैसी एक्टिविटी होनी चाहिए? इकोनॉमिक एक्टिविटी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये तो एक सिंपल मीनिंग ऑफ बिजनेस है कि बिजनेस इज डिराइव फ्रॉम अ बिजी, which means any legal activity in which man is busy. But in economics में business का मतलब different होता है. In economics, business is related with production, it is related with sale, exchange and distribution of goods and services. क्यों हम ये सब कुछ करते हैं? To satisfy the needs of other person. हम business जो करते हैं जिससे कि हम दूसरे लोगों की needs को क्या कर सकें? सेटिस्फाई कर सकें। और बिजनेस को करने का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? टू अर्न इनकम, टू अर्न प्रॉफिट। प्रॉफिट को कमाने के लिए, प्रॉफिट को अर्न करने के लिए हम बिजनेस करते हैं, ओके। तो बिजनेस के अंदर दो टाइप की एक्टिविटीज आती हैं, एक होती है इकोनॉमिक एक्टिविटीज और एक होती है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज। अब आप कहेंगे कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होती हैं? तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज वो होती हैं विच आर रिलेटेड विद मनी, जो पैसों में डील की जाती हैं, जिसमें भी पैसा यूज होता है, उसको अपन कौन सी एक्टिविटीज बोलते हैं? इकोनॉमिक एक्टिविटी। जैसे फॉर एग्जांपल टीचर टीचिंग इन स्कूल, एक टीचर है, अगर स्कूल में वो पढ़ा रही है तो क्यों पढ़ा रही है? बिकॉज फॉर अर्निंग मनी, ठीक है। तो ऐसी कोई भी एक्टिविटी है जिसमें कि पैसा इन्वॉल्व होता है, हम पैसे के लिए जो एक्टिविटी करते हैं उसको अपन बोलते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी। सेकेंड एक्टिविटी होती है आपकी कौन सी? नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होती हैं? जो पैसों से रिलेटेड नहीं होती, विच आर नॉट रिलेटेड विद मनी। वो किससे रिलेटेड होती है? विच आर रिलेटेड विद हैप्पीनेस, प्लेजर, इमोशंस एंड फीलिंग्स, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल क्या हो सकता है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज? कोई बताएगा नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होता है? फॉर हर चिल्ड्रन, है ना, कि मम्मी हमारे घर में हमारे लिए, अपनी फैमिली के लिए कोई भी खाना बनाती है, कुक करती है, कोई भी फूड कुक करती है, तो क्यों कुक करती है? अपनी खुशी के लिए करती है और फैमिली की खुशी के लिए करती है। पर जब मम्मी अपने लिए खाना बनाती है तो अपन उसको पैसा देते हैं? नहीं देते, है ना। अपन उनको, वो हमारे लिए करती है, हमारी हैप्पीनेस के लिए करती है, और वो अपने अंदर के खुद के सेटिस्फैक्शन के लिए हमारे लिए क्या करती है? फूड को कुक करती है। या आप कह सकते हैं कि टीचर टीचिंग हिज ओन सन, अगर टीचर अपने ही बेटे को पढ़ा रहा है या अपनी बेटी को पढ़ा रहा है तो उसके लिए वो फीस लेगा, पैसा लेगा? नहीं लेगा, क्योंकि वो अपने बच्चे को पढ़ा रहा है, अपनी खुशी के लिए पढ़ा रहा है। तो ऐसी एक्टिविटीज जिसके अंदर पैसा इन्वॉल्व नहीं होता है उसको क्या बोला जाता है? नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज। अब आपका जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज है उसमें भी आपके तीन टाइप की इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती है। कौन कौन सी होती है तीन टाइप की इकोनॉमिक एक्टिविटीज? सबसे पहले प्रोफेशन, फिर सेकेंड एम्प्लॉयमेंट, और थर्ड कौन सी होती है? बिजनेस, जो अपन अभी पढ़ा है ना। बिजनेस आपको पता है। प्रोफेशन क्या होता है? व्हाट इज प्रोफेशन? अ पर्सन हु इज एंगेज इन प्रोफेशनली, ठीक है। अगर कोई प्रोफेशनली एंगेज होता है, और प्रोफेशन के लिए क्या चाहिए रहता है? यूनिक स्पेशलाइज्ड स्किल्स, नॉलेज। आपको स्किल्स की जरूरत है, आपको नॉलेज की जरूरत है, जिससे कि वो काम आप अच्छे से कर सकें। जैसे डॉक्टर है, फॉर एग्जांपल डॉक्टर को क्या चाहिए? डिग्री चाहिए MBBS की, तो ही वो डॉक्टर का काम कर सकता है। टीचर को अगर स्कूल में पढ़ाना है तो आजकल क्या जरूरी हो गया? BEd। BEd इज कंपल्सरी फॉर टीचर इन टीचिंग इन द स्कूल। तो इस तरह से प्रोफेशन जो होता है इट इज रिलेटेड विद स्पेशल नॉलेज एंड स्किल्स, ओके। फिर आपका आता है एम्प्लॉयमेंट। व्हाट इज एम्प्लॉयमेंट? एम्प्लॉयमेंट में क्या होता है? हाँ, इसमें देयर शुड बी अ रिलेशनशिप बिटवीन एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉयड। यहाँ पे दो लोगों के बीच में रिलेशनशिप होता है, एम्प्लॉयर के बीच में भी और एम्प्लॉय के बीच में भी। और ये लोग जो काम करते हैं, एम्प्लॉयर जब आपको जॉब देता है, किसको जॉब देगा? एम्प्लॉय को। तो एम्प्लॉय को उनकी टर्म्स एंड कंडीशन में काम करना पड़ता है, एक एग्रीमेंट होता है, और उनके रूल्स रेगुलेशंस जो भी ऑर्गेनाइजेशन के हैं वो आपको फॉलो करना पड़ते हैं। और एम्प्लॉयमेंट में आपको क्या मिलता है? सैलरी मिलता है, ओके। और आपको बिजनेस में क्या मिलता है? प्रॉफिट मिलता है, ओके।
ओके। और प्रोफेशनल आप कोई काम करते हैं, आप अगर टीचिंग का काम करते हैं या लॉयर का काम करते हैं तो उसमें आपको क्या मिलता है, फीस मिलता है, ओके। तो दिस आर द टाइप्स ऑफ विच टाइप ऑफ एक्टिविटीज, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, ओके। अब नेक्स्ट टॉपिक अपन नेक्स्ट सेशन में स्टार्ट करेंगे।